मैं हिमाचल प्रदेश से सर। हाँ जी, महाप्रभु के साथ जो स्वतंत्र दर्शन की अनुभूति रहता है वो कैसा रहता है, जो आकर्षण रहता है महाप्रभु के साथ? ये तो अविस्मरणीय है सर, ये तो हम कह नहीं सकते इसके बारे में, बहुत अविस्मरणीय है। हम तो पूछना पुलकित हो चुके हैं, यहाँ पर आके गदगद हो चुके हैं। जब आप सुने होंगे महाप्रभु के नाम, सुने होंगे महाप्रभु के कथा सुने होंगे, और आज दर्शन की जो सुजग मिल रहा है वो कैसा है, मतलब अंदर में कैसा फील होता है? दरअसल सर, हम फायर ब्रिगेड से आए थे, हमें तो यहाँ पर भगवान ने बुलाया। हम तो दिल्ली में आए थे, हमारी ट्रेनिंग चली थी फायर ब्रिगेड की, पूरी ऑल इंडिया की चली थी सर। तो कुदरती वहाँ से हमारे को ऐसा आदेश दिया नागपुर वालों ने कि आप लोग जाएँ वहाँ पर, और आपको वहाँ पर अटैचमेंट के लिए भेजा। हमारा सौभाग्य था, हमारा अटैचमेंट के दौरान हमने तो वैसे कहाँ आना था, ये तो भगवान की कृपा थी। हम कुछ जितने भी 60 के 60 आदमी आए, कुछ कहीं कहीं चले गए, हमारे फास्टर में डिस्ट्रीब्यूट हो गए। हम जो यहाँ बचे थे 26 के करीब आए थे सर, हमारे तो 26 के करीब आए थे, उनमें से हम 10 बंदों को फिर यहाँ अपॉइंटमेंट मिल गई कि आप बस यहाँ मंदिर की ड्यूटी सेवा करने आएंगे। तो आज उस सौभाग्य से हमारे को भगवान ने बुलाया होगा, तभी हम आ सके, ऐसे कोई नहीं आ सकता यहाँ पर। ଗୋଟେ ଅପୂର୍ବ ସୁଯୋଗ ମିଳିଛି ଏବଂ ସେ ସୁଯୋଗ ଭିତରେ ଦର୍ଶନର ସେ ଯେଉଁ ସୁନ୍ଦର ଅନୁଭବ, କେତେବେଳେ ତାଙ୍କର ଡୋରି ଲାଗିବ କେହି ଜାଣିପାରନ୍ତି ନାହିଁ। ଯେମିତି ଭାଇ କହୁଥିଲେ ଯେ ଫାୟାର ବ୍ରିଗେଡ଼ରୁ ଆସିଛନ୍ତି, କିଛି ଟ୍ରେନିଂ କାମରେ ଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ସୁଯୋଗ ମିଳିଲା ଦର୍ଶନ କରିବା ପାଇଁ କେବଳ ଆସୁଛନ୍ତି, ଏବଂ ଏଠି ଯେଉଁ ପୀଠରେ ପହଞ୍ଚିଲା ପରେ ଗଦଗଦ ହେଇଯାଉଛି ମନ, ଯାହା ସେ ନିଜ ଭାଷାରେ ପ୍ରକାଶ କରୁଥିଲେ। ତେବେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ ସେଇ ଅପରୂପ, ସେଇ ଅନୁରୂପ ଯେଉଁ ଅନୁପମ ମୁଖକୁ ଦେଖିକି, ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର କଳାଶ୍ରୀ ମୁଖକୁ ଦେଖିକିରି ସେ ସୁନ୍ଦର ଯେଉଁ ଅନୁଭୂତି ହେଇଥାଏ, ଅତି ଚମତ୍କାର ହୋଇଥାଏ। ଏବଂ ସେଇ ଅନୁଭୂତି ଭିତରେ ହିଁ ପୁରା ଯେଉଁ ଦିନଟିକି କାଟିଥାନ୍ତି ଭକ୍ତମାନେ। ଆଜ୍ଞା, କେଉଁଠୁ ଆସିଥିଲେ? ଆଜ୍ଞା, କୋଲକାତା ସେ। ଆଜ୍ଞା, କୋଲକାତା ସେ ହିନ୍ଦୀ। ଆଚ୍ଛା, ଆପ ଯେଉଁ ଦର୍ଶନ କରନେ ଯାଏଙ୍ଗେ, ଆଜ ସୁବହ ସୁବହ ଦର୍ଶନ କରନେ କା ସୁଯୋଗ ମିଳ ରହା ହେ, କେସେ ଲାଗ ରହା ହେ? बहुत अच्छा लगता है, जितना टाइम होगा तो उतना ज़्यादा भीड़ हो जाता है। जगन्नाथ महाप्रभु को सब तो मानता है ना, इसलिए हम भी मानते हैं। उसके सुबह चलाया, ऐसा कोई घटना हो, चमत्कार हो जो महाप्रभु ने? महाप्रभु तो हमके लिए बहुत चमत्कार किया है, हर साल हम आता है, हर साल 35 ईयर्स हो गया हम प्रभु का पास आता है, 35 ईयर्स। हर साल दिसंबर में हम आता है, क्योंकि हम जो मांगता है प्रभु हमको देखता है, इसलिए हम प्रभु को भक्त है ज़्यादा, ठीक है। और हम तो काल भी आया था, लेकिन इतना भीड़ हुआ है हमको मन पसंद नहीं हुआ है ठाकुर का देखने के लिए, इसलिए आज सुबह चला आया, ठीक है। निश्चिंत हो रहे, जिते थर आसुले भी से आउ थ आसवाक इच्छा हुए, ସେଇ ଇଚ୍ଛା ସମସ୍ତଙ୍କର ଥାଏ, ସେ ଭାଇଙ୍କର ମଧ୍ୟ ଥିଲା। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ, ଏଇ ଭିଡ଼ ଆପଣ ଦେଖୁଥିବେ, କିନ୍ତୁ ସେ ସୁନ୍ଦର ଅନୁଭବକୁ ଯେତେ ସାଉଁଟିବେ, ଯେତେ ସାଇତିକି ରଖିବେ ଏବଂ ଯେତେ ବଖାଣିବେ, ସେତେ ନୂଆ ଲାଗିବ, ସେତେ ନୂଆ ଅନୁଭୂତି ବାହାରିବ, ସେତେ ସୁନ୍ଦର ଅନୁଭୂତି ବାହାରିବ। ଏବଂ ତାରି ଭିତରେ ଆପଣ ଅନୁଭବ କରିବେ ସେ ଦିବ୍ୟ ଚେତନାକୁ, ଏବଂ ସେଇଥିପାଇଁ ହିଁ ଏ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଯେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ସେ ଦିବ୍ୟ ଚେତନା ଟିକେ ପହଞ୍ଚିବ, ଜଗନ୍ନାଥ ଚିନ୍ତନ ବା ଭଗବତୀ ଚିନ୍ତନ କଥନ ଏବଂ ଦର୍ଶନର ଯେଉଁ ଆନନ୍ଦ ମିଳିଥାଏ, ସେ ଆନନ୍ଦ ଟିକେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିବ। ଯେଉଁ ବି ଦର୍ଶକମାନେ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହେଉଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ସମେତ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଯେମିତି ଟିକେ ସେ ଅନୁଭବର ବା ସେ ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିବ, ସକାଳୁ ସକାଳୁ ଆରମ୍ଭ ହେବ ସେଇ କଥାରେ, ସେଇ ଭଜନରେ, ସେଇ ଜଣାଣରେ, ସେଇ ଭକ୍ତିରେ, ସେଇ ଭାବରେ। ଏବଂ ଏଠିକାର ଯେଉଁ ମାହୋଲ ରହିଛି, ଯେଉଁ ପୀଠର ଯେଉଁ ମାହୋଲ ରହିଛି, ସେ ପୀଠର ମାହୋଲ ତ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଯେ କୁହୁଡ଼ି ଆଚ୍ଛାଦିତ ହେଇକି ରହିଛି, ଅଧା ନୀଳ ଅନ୍ଧାରୁ ଆକାଶ ରହିଛି, ତାରି ଭିତରେ ମଧ୍ୟ ଭକ୍ତମାନେ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁମାନେ ଛୁଟି ଆସୁଛନ୍ତି। ଠିକ୍ ଯେମିତି ଭାବରେ ସକାଳୁ ସକାଳୁ ମନ ଅଧୀର ହେଉଛି, ପାଦ ଅଧୀର ହେଉଛି, ଘରେ ରଖେଇ ଦେଉନାହିଁ, ମହାପ୍ରଭୁ ଆସୁଛନ୍ତି, ମହାପ୍ରଭୁ ଟାଣି ଆଣୁଛନ୍ତି, ଇଏ ନିଜେ ଭକ୍ତମାନେ ପ୍ରକାଶ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ଭାବନାରେ ବା ତାଙ୍କ କଥାରେ। ଏବଂ ଦେଖିବାକୁ ମଧ୍ୟ ଚାହିଁବି ସେ ଯେଉଁ ବ୍ୟାରିକେଡ଼ ରହିଛି, ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଯେ ପହିଲି ଭୋଗ ନୀତି ଚାଲିଛି, ତେଣୁ ଶୀଘ୍ର ଛାଡ଼ି ଦିଆଯାଉଛି, କାରଣ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ମଧ୍ୟ ସରଳ ନୀତି ହେଉଛି। ଆଜି 3ଟା ପାଖାପାଖି ସିଂହଦ୍ୱାର ଫିଟା ହୋଇଛି, ଏବଂ ପରେ ଭିତର ଦ୍ୱାର ଫିଟା ହୋଇକି ଯେଉଁ ଭିତର ଶୋଧ ମୈଲମ, ମଙ୍ଗଳ ଆଳତୀ, ତଡ଼ପଲାଗି, ଅବକାଶ, ଏ ସମସ୍ତ
नीति सरी तारी भितर भक्त मैंने आसुंच श्रद्धा मैंने आसुंच से प्रतीक्षा करने को पड़ूनी आज्ञा कौटू आसते दर्शन करने को जाऊँगी खुशी तो रही जना ढेंकानाल रही महाप्रभु प्रति श्रद्धा महाप्रभु प्रति बहुत श्रद्धा आम आसल तीन थर को आमर चलिए भगवान द्वार सब भल चल दुख सुख सब से भगवान सुख दौंट किसी असुविधा ना चल भगवान दया दिन आम कल ठूँ आसल रही आज देख दर्शन करूँ आज्ञा केमी अनुभव रही महाप्रभु मैंने इटिक आसला सब संभव हो जाए जहाँ संभव जी डाक महाप्रभु प्रभु जमी बहुत आशा करसीचु जमी सबकि पूरण जमी आस पाद दे सब आशा जमी पूरण हो जाए पूरण होगा द्वितीय थर आस ठाकुर आम पूरण करदे आउ थर दर्शन कर भगवान को सी जमी आम आशा पूरण कले बहुत निराशा होकर आसला पूरा आशा पूरण हो जाए भगवान भी अच्छा डाकिले शुणुंत डाकिला भाया डाकिले भी कला भाया शुणुंत भगवान जहा बहुत चेष्टा जो करोना पर आसी नु जमी फास्ट आस जो बहुत अशांति थी किसी भगवान किसी कर आसला सब जमी ठीक ठाक होगा ये खुशी पुणी आउ थर आसीज भगवान सब दे सब पूरण कले आउ थर ठाकुर को दर्शन करवा आ पता फास्ट लगे नील चक्र यथर पूरण होगापर पुणी थर भी चक्र पुणी नील पता लगेलु आशा पूरण हो गला मैंने बहुत खुशी आ समस्त आशा पूरण हुए।